कई लोगों का सोते वक्त गले के पीछे का हिस्सा दबकर संकरा हो जाता है और हमारी नाक से हवा ठीक से शरीर के अंदर प्रवेश नहीं कर पाती, जिसकी वजह से गले और नाक के टिश्यू वाइब्रेट होने लगते हैं। खर्राटों को हल्के में न लें, क्योंकि ये स्लीप एपनिया जैसे डिसऑर्डर या किसी दूसरी गंभीर बीमारी का संकेत हो सकते हैं। इसलिए केवल नाक को दबाने या नोज स्ट्रिप्स लगाने में ही इस समस्या का समाधान न तलाशें। एक स्वस्थ शरीर के लिए सुकून की नींद सबसे जरूरी होती है, लेकिन कई बार नींद में जोर जोर से खर्राटे लेने वाले जब इत्मीनान से सो रहे होते हैं तो उन्हें पता नहीं होता है कि आसपास वालों पर क्या गुजरती है। कई बार लोग खर्राटे को सामान्य प्रक्रिया समझकर अनदेखा कर देते हैं, लेकिन कई मामलों में खर्राटे स्लीपिंग डिसऑर्डर का हिस्सा होते हैं, इसलिए इन्हें अनदेखा नहीं करना चाहिए। कई लोगों का सोते वक्त गले के पीछे का हिस्सा दबकर संकरा हो जाता है और हमारी नाक से हवा ठीक से शरीर के अंदर प्रवेश नहीं कर पाती, जिसकी वजह से गले और नाक के टिश्यू वाइब्रेट होने लगते हैं। जिनके गले और नाक के टिश्यू मोटे और बड़े होते हैं, उन्हें भी अक्सर खर्राटों की समस्या होती है। इसके अलावा खर्राटे के कई और कारण हैं, जैसे एलर्जी, जीभ मोटी होना, अधिक धूम्रपान करना और बढ़ता वजन। वजन बढ़ना खर्राटों की समस्या का प्रमुख कारण है। इसलिए यदि लोग आपके खर्राटों से परेशान हैं तो आप अपने वजन को कम करने की कोशिश करें। यहाँ डॉक्टर खर्राटों से छुटकारा पाने के घरेलू नुस्खे बता रहे हैं। करवट लेकर सोएं। खर्राटों के आने की एक प्रमुख वजह आपके सोने के तरीके पर निर्भर करती है। यदि आप पीठ के बल सोती हैं, तो इस मुद्रा में आपके गले और जीभ पर ज्यादा दबाव बनता है और खर्राटे आने की आशंका बढ़ जाती है। इसे दूर करने का सबसे सरल उपाय यह है कि आप करवट लेकर सोएं। सोने का तरीका बदलने के साथ साथ अपनी जीवन शैली में योग को नियमित रूप से अपनाएं, इससे भी आपको काफी बदलाव महसूस होगा। पेपरमिंट ऑयल। पेपरमिंट ऑयल नाक के पैसेज को खोलने और गले के मोटे टिश्यूज को सिकोड़ने में मदद करता है। इससे खर्राटों को रोकना आसान हो जाता है। ऑयल की 2 से 3 बूंदें हाथ में लेकर या रुमाल में रखकर रोजाना सूंघें। भाप लेने के लिए भी इस ऑयल का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो दोस्तों, यह कुछ महत्वपूर्ण जानकारी थी जो आपके खर्राटों के बारे में। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव देना ना भूलें।